बदलते मौसम में बच्चों को खांसी जुकाम से बचाने के घरेलू नुस्खे। बदलते मौसम में सर्दी, खांसी और कफ की समस्या बहुत परेशान करती है। खास तौर से बच्चों की इम्यूनिटी काफ़ी कमज़ोर होती है, तो उन्हें जल्दी संक्रमण होता है। बच्चे गले में जमा कफ को न निकाल पाते हैं और कई बार उल्टी भी कर देते हैं। ऐसे में बच्चे को कोई भी ठंडी या खट्टी चीज़ खिलाने से परहेज़ करें। बच्चे के गले में खराश, खिचखिच और बलगम होने पर आप कुछ घरेलू नुस्खों की मदद भी ले सकते हैं। इससे कफ की समस्या दूर हो जाएगी और खांसी में भी आराम मिलेगा। नंबर पहला, अदरक शहद। बच्चों को खांसी और कफ की समस्या हो तो उसे शहद और अदरक का रस पिलाएं। इससे गले की खराश और कफ दूर हो जाएगा। अदरक और शहद खाने से जुकाम में भी आराम मिलेगा और बलगम निकल जाएगा। इसके लिए अदरक को घिस लें और उसका रस निकाल लें। अब इसमें 2 चम्मच शहद मिला लें। अब इस मिश्रण को दिन में 2-3 बार खिलाएं। नंबर दूसरा, गुड़ अदरक। कुछ बच्चों को लगातार कफ खांसी की समस्या बनी रहती है। ऐसे में बच्चे को रोज़ाना अदरक और गुड़ खिलाएं। इससे सर्दी, खांसी और गले के कफ में आराम मिलेगा। इसके लिए अदरक को गर्म करके घिस लें। गुड़ को थोड़ा मुलायम करके इसमें अदरक मिला दें। इससे गले को आराम मिलेगा। नंबर तीसरा, नींबू प्याज का रस। बच्चों की छाती में बलगम जमा हो जाता है। ऐसे में उन्हें प्याज और नींबू का रस पिलाएं। इससे कफ दूर हो जाएगा। इसके लिए प्याज को छीलकर पीस लें और रस निकाल लें। अब इसमें नींबू का रस मिला दें और गर्म कर लें। इसमें शहद मिलाकर पिलाएं। नंबर चौथा, शहद काली मिर्च। शहद और काली मिर्च भी खांसी जुकाम में फ़ायदेमंद है। काली मिर्च में एंटीबैक्टीरियल गुण पाए जाते हैं जो गले के इन्फेक्शन को ख़त्म करते हैं। इससे खांसी और बलगम की शिकायत कम हो जाती है। काली मिर्च को पीसकर 1 चम्मच शहद में मिलाकर पिलाएं। नंबर 5वां, नमक के पानी के गरारे। कफ और बलगम होने पर नमक और गुनगुने पानी से गरारे करने चाहिए। इससे गले का बलगम साफ होता है और कफ भी दूर होता है। बच्चे को सुबह शाम गर्म पानी से कुल्ला और गरारे करवाएं। उम्मीद है दोस्तों आपको जानकारी पसंद आई होगी। धन्यवाद।